मेरा नाम प्रीति है और मुझे डॉक्टर राहुल सिंह के बारे में मेरे भाई के थ्रू पता चला। मुझे 2 मंथ से बहुत पेन था, तो यहाँ के मैंने 15 सेशन लिए हैं, तो मुझे बहुत रिलीफ मिल गया है। बस 10% है जो अभी रह गया है, वो हो जाएगा। सर ने बोला वो एक्सरसाइज करोगे रेगुलर तो हो जाएगा ठीक। और बहुत अच्छे से रोज़ सर ने बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट दिया है। मैं कहूँगी अगर जिसको भी पीना है तो ज़रूर सर के पास आइए। थैंक यू डॉक्टर राहुल for the treatment.